क्या हो जब दो महाशक्तियां एक ही लक्ष्य के लिए तपस्या में लीन हो जाएं? एक तरफ माता पार्वती थीं, जिनका मिलन महादेव से नियति थी, पर दूसरी तरफ माता गंगा का वो प्रचंड समर्पण था जिसने स्वर्ग के सिंहासन के साथ साथ नारद मुनि के हृदय को भी चिंताओं से भर दिया। एक ऐसा मोड़ जहां भक्ति और नियति आपस में टकराने वाली थी। हिमालय की गुफाओं में एक अद्भुत दृश्य था। माता पार्वती महादेव को पति रूप में पाने के लिए कठोर तप कर रही थी, लेकिन उनके साथ साथ माता गंगा भी उसी अटूट श्रद्धा के साथ शिव की आराधना में डूबी थी। गंगा का तप इतना तेजस्वी था कि प्रकृति का संतुलन डगमगाने लगा। देवर्षि नारद ने जब यह देखा तो वे सोच में पड़ गए। पार्वती और शिव का मिलन तो सृष्टि का आधार था, लेकिन अगर गंगा की तपस्या पूर्ण हो गई तो नियति का चक्र बदल सकता था। तब नारद जी ने एक दिव्य योजना बनाई। वे माता गंगा के पास पहुंचे और अत्यंत चतुराई से बोले, देवी, पार्वती का तप आपसे अधिक प्रभावशाली होता जा रहा है। महादेव तो योग में लीन है, उन्हें प्रसन्न करने में युगों लग जाएंगे। आप एक मार्ग चुनें, जहनु आर्षि के पास जाएं और उन्हें 108 घड़े जल अर्पित करें। यदि वे प्रसन्न हुए तो शिव स्वयं आपको मिल जाएंगे। निर्मल हृदय वाली गंगा नारद की योजना को समझ न सकी और भक्ति के आवेग में जहनु ऋषि के पास पहुंच गईं। ऋषि उस समय गहरी समाधि में थे। गंगा का वेग और वो 108 घरों का जल ऋषि की तपस्या में बाधा बन गया। क्रोधित होकर ऋषि जहनु ने वो सब कुछ कर दिया जो नियति चाहती थी। उन्होंने गंगा के उस प्रचंड प्रवाह को पी लिया और उन्हें श्राप दे दिया। गंगा की तपस्या भंग हो गई, लेकिन उनका निस्वार्थ प्रेम महादेव तक पहुंच चुका था। तभी वहां महादेव स्वयं प्रकट हुए। गंगा की आंखों में अश्रु थे और हृदय में केवल एक ही इच्छा, गंगा की अटूट भक्ति देख महादेव ने उन्हें कहा, इस सृष्टि की नियति में पार्वती ही मेरी अर्धांगिनी है, लेकिन आपके इस निस्वार्थ समर्पण को खाली नहीं जाने दिया जाएगा। आप मेरी पत्नी बनकर मेरे हृदय में नहीं, बल्कि मेरी शक्ति बनकर मेरे मस्तक पर निवास करोगी। आज से मैं गंगाधर कहलाऊंगा और मेरा नाम हमेशा आपके नाम के बाद ही पूर्ण होगा। जहनु ने भी महादेव की आज्ञा से गंगा को अपने कान से मुक्त किया, जिससे गंगा का नाम जाह्नवी पड़ा। यह वह दिन था जब महादेव ने गंगा को अपनी जटाओं में स्थान दिया। कमेंट में लिखे, हर हर गंगे।